टाइम बहुत लगने वाला है, रात में घर रात में पहुँचूँगा और दीदी का गाली खाऊँगा और उसके बाद काफ़ी ऑन कर दिया है अपना गड्डी, इसी तरह चल पड़े मेरी गड्डी। ओढ़ने के साथ मिलेगा आपको गर्मा गर्म कॉटन का ओढ़ना, 50 रुपया मात्र, 3 लेने में 1 फ्री। Couple 100,000 cigarette butts, a million beers or maybe more. A couple dozen times I messed things up, but I'm moving on from before. Oh, people don't like me for things I forgot, but I can't pretend to be someone I'm not. I've been sober, I've been wasted, I spent most of my life in between. I've been sorry, been mistaken, I've been nothing but how God made me. And I ain't gonna hate myself no more. Maybe I ain't perfect, but I'm putting that work in. I ain't gonna break down like before. And baby I'm hurting, but I'm a stronger version. 100,000 pills swallowed, a million tears or maybe more. Oh, a couple dozen pretty hearts I broke. That isn't me anymore. Oh, people don't like me for things I forgot, but I can't pretend to be someone I'm not. I've been sober, I spend most of my life in between. जा रहा हूँ मैं गुवाहाटी। I've been sorry, been mistaken, I've been nothing but how God made me. And I ain't gonna hate myself no more. Maybe I ain't perfect, but I'm putting that work in. I ain't gonna break down like before. And baby I'm hurting, but I'm a stronger version. Lord, I hit the ditch, walked right off the edge. I got knocked down and got up again. Oh, I tried to live more like my friends. I can't be nothing but just what I am. And I've been sober, I've been wasted, I spent most of my life in between. I've been sorry, been mistaken, I can't be nothing but how God made me. And I ain't gonna hate myself no more. Maybe I ain't perfect, but I'm putting that work in. I ain't gonna break down like before. And baby I'm hurting, but I'm a stronger version. क्या बात क्या है कि मैंने आज टिकट नहीं करके आया था, सो आई एम लिटिल बिट स्केयर्ड। कोई बात नहीं, चलेंगे अपने हिसाब से चलेंगे, जो होगा देखा जाएगा कौन कहाँ से कैसे आएगा। आई एम मूविंग इन, हु द हेक इज ही। तो मेरे को बहुत ही डर लग रहा है आगे कॉप से। अगर वो लोग नहीं मेरे को टिकट मांग लिया तो मेरा तो बस उसके बाद तो ट्रैवल जितना करने का खर्चा भी बचत करके लाया था वो भी खत्म हो जाएगा। सो गाइस प्लीज लेट अस नो दैट हाउ कुड वी डू लाइक दिस in the moment. Abhi I'm feeling like I'm scared, bro. I'm scared about. तो जाएंगे अपने हिसाब से, guys. You know what I'm trying to say. वो फाइनली हम लोग पहुंच गया है गुवाहाटी के एयरपोर्ट में। तो कोई ध्यान दे बोलने का Don't give a shit about nobody. Shit about nobody, buddy. चिकन एक जगह ले गए। फाइनली आ गया है भाई वेज थाली। भाई ऐसा होता है, देखो यहाँ पे 80 रुपीज़ का वेज थाली। दिस इज़ ओनली 80 रुपीज़। आपको दाल मिलेगा, एवरीथिंग यू लाइक, सब्जी, दाल, ग्रेवी वाला, मसाले वाला, दाल 2 बाटी दे रहे हैं। पता नहीं आज 2 बाटी क्यों दे दिया।
अलग सब्जी नहीं है शायद। मैं अभी खाता हूँ पहले। ओके, पापड़ डिजिटल भी बासी पहले से बना के रखा है। एक पे मैं नींबू निचोड़ देता हूँ, खाएंगे नींबू वाला दाल। और दूसरा ये होगा। तो मैं खाना स्टार्ट करता हूँ अपना चिकन भात। खाने के बाद मिलते हैं। बैटरी भी कम है इसलिए मैं वीडियो काट के बना रहा हूँ। रेगुलर डायरेक्ट बनाने के लिए मेरे पास GoPro स्लो नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए। बहुत ही जल्द होएगा, बट होगा बहुत जल्द। आई विल डू माई बेस्ट टू बाई GoPro विथ यूट्यूब मनी, नॉट फ्रॉम माई मनी। ओके, सो खाना खाने दो, बाद में बात करता हूँ। खाना खा के निकल गया हूँ अभी ना, अभी मस्त पेट भर के खाना खाया हूँ। नहीं जाएंगे पाजी? अरे शिलोंग का नहीं पाजी, नेपाल का हूँ मैं, तो जा रहा हूँ। नहीं आज नहीं जाना है। तो मैं अभी वॉकिंग इन स्ट्रीट ऑफ द गुवाहाटी है ना, पल्टन बाज़ार में हूँ मैं अभी। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे भीड़ भड़का बहुत सारा है, यहाँ पे ट्रैफिक जैम वगैरह। तो मैं आपको यहाँ पे क्या दिखाना चाहूँगा, क्या दिखाऊँगा? हाँ, नो रैपिडो ब्रो, आई कैन गो। तो इसी तरह से अब यहाँ पे हम लोग जा रहे हैं। यहाँ पे ट्रैफिक पुलिस अपने काम कर रहे हैं। They are doing their job and I am also vlogging. No bro, no. सब लोग यहाँ पे रैपिडो करके दिमाग पका देता है। और हमारे को कहाँ जाना है हमको खुद पता है। So जा रहा हूँ मैं विदाउट रैपिडो वॉकिंग। तो ये आ गए हम अपना पल्टन बाज़ार बोलते हैं इसको। यहाँ पे ऐसा मिलता है मार्केट वगैरह। आपको 150 में सब मिल जाएगा। 150 में सब मिल जाएगा। 150 में आपको यहाँ पे सब 100 150। ये इसका दाम कितना है? तो वो भैया ने बहुत ज़्यादा ही दाम बोल दिया है, मज़ा आ गया सुन के। नहीं कोई बात नहीं, चलिए। चार्जर लगेगा, चार्जर। तो भैया ने मना कर दिया हम लोगों को। अरे मिलता है वो। अरे यार भाई ने मेरे को 3 बार, ये तीसरी बार हो गया घुमाने वाला। ओ तो बीता लगे होगा। ठीक है, दे दो वही दे दो। आप करना मेरा, चलो दे दो। मैं 150 में मैं दे दिया हूँ। इसको चार्ज चेक करवा दो एक बार। इन द मार्केट इन आउट 150 में कोई साउट आउट लाउड कोई टेंशन नहीं है। नो डाउट shout out loud, no doubt, homie, no 150 is deducted from my account। यहाँ पे बहुत सारा सेल्फी स्टिक दिखाई दे रहा है भाई लोग हमको। तो कौन सा वाला लेने में ठीक रहेगा? ये सब कितना है भाई? 150। तो कर तो साके एक दे कर तो। बैटरी लो हो गया भाई। तो मैं अभी थोड़ा बाद में फ़ोन करता हूँ, मतलब वीडियो बनाता हूँ। यहाँ पल्टन के अंदर में एक सेक्रेट वाला हिप हॉप स्टोर है। यहाँ पे बहुत दामी जूता मिलता है। देखो मज़ेदार शूज़ है। दिखा नहीं सकेगा ब्रो? देख सकते ऐसे वीडियो ही मना बोल दिया है भाई ने, इसलिए अभी हम लोग जाते हैं यहाँ से। वीडियो मना कर दिया तो क्या कर सकते हैं ना। तो गाइस अभी मैंने अभी सेल्फी स्टिक कर दिया है, जो तेरा से बेड़ा हो जाता है, मेरा हर बेड़ा हो जाता है। इसको घुमाओ, लटकाओ, चिपकाओ, जैसे भी करके हम लोग वीडियो बना सकते हैं। सो गाइस अभी मज़ेदार होगा मेरा वीडियो। तो गाइस इसी तरह से मैं अपना वीडियो अब रिकॉर्ड कर सकता हूँ अच्छे से। यू नो व्हाट आई मीन ब्रो। खाली ऐसे रिकॉर्ड करने का टाइम फ़ोन छीन के भागना नहीं है भाई। तो अभी जा रहा हूँ आगे बढ़ते किसी की भर नहीं पढ़ के लिखित ऑन स्टर्टन। सो यू गोटा गो कर्टन। जा रहा है वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ। भाई हाय बोल दो भाई। यस भाई ने हाय बोल दिया, अब सब कुछ हो जाएगा हाय। मैं भी हूँ हाय, भाई भी है हाय के हाय में सब लोग मिल जाए। तो अब मैं बोल रहा हूँ मैं क्या करने का है। एवरीवन से यू नो व्हाट आई मीन। दिस इज सो स्लिम, आई लाइक इट। आई लाइक दिस सेल्फी स्टिक। ओनली पड़ा मेरे को 170 रुपीज़। मैं पहुँच रहा हूँ, कहीं तो पहुँच रहा हूँ, कहाँ पहुँच रहा हूँ आई डोंट नो। ये अपना आसाम गार्डन का चाय मिलेगा अभी अपन को यहाँ पर।
2 चाय प्लीज। ये अपना गुवाहाटी का चाय का टपरी मस्त वाला। पर मैंने खाया था, मेरे को बहुत पसंद आया ये चाय। मीठा मीठा एक्स्ट्रा, मीठा एक्स्ट्रा वाला चाय खा के दिन भी मीठा कर देता, रात अपना मीठा हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये आपका नेपाल मंदिर के सामने में है। ये रहा अपना नेपाली मंदिर, और इसके 90 डिग्री एंगल से घुमाएंगे तो अपने का आएगा ये चाय का गाइस, आप देख सकते हैं। सो आई लाइक इट। बहुत सारे आदमी आते हैं यहाँ पे ये चाय पीने के लिए। ये देखो, इसको देख के पता चल रहा होगा ना आपको कैसा होता है यहाँ का चाय। इट्स फ्रीकिंग डिलीशियस चाय। जो ये चाय जो पिए हो जाएंगे हाई। हमें भाई अंकल भाई अंकल ने देखा इसे, ये उसको कुछ पता नहीं है वैसे। अरे अपना चाय दुकान है, मटका चाय जैसे कहते हैं, मटका वाला चाय। और ये अपना सिगरेट वाला टपरी। चाय सिगरेट टपरी इज इक्वल टू मस्त कॉम्बिनेशन। मेरा 10 बजे का कटिहार का ट्रेन है ना। अपने गुवाहाटी से मंदिर में आप पूजा हो रहा है, हे भगवान रक्षा करना मेरा। ऐसे जा रहे हैं, देखो आप लोग को जाम दिखाई दे रहा होगा। यू कैन सी द जैम, ट्रैफिक इन द जैम। गर्मी है यार, गर्मी है थोड़ा। उसके बाद में आपको बोलता हूँ, मेरा बैटरी 5% है तो चार्ज करना पड़ेगा पहले। 10 बजे का ट्रेन है, अभी 8:30 बज रहा है, तो मैं अभी फ़ोन चार्ज करता हूँ। मिलते हैं आपको स्टेशन पे। गाड़ी खुल गया, गाड़ी खुल गया, गाड़ी खुल गया, गाड़ी खुल गया। अरे जल्दी चल, बाद में तुम्हें भी सीट नहीं मिलेगा। थोड़ा टाइम पहले मुझे ले लेना। Train number 15909 Amritsar Express is now standing on platform number 1. Train number 15909 Amritsar Express is now standing on platform number 1. Amritsar Express is number platform पे चल रहा है। गाड़ी संख्या You can see I'm running guys. Amritsar Express गाड़ी संख्या 15909 Amritsar Express एक नंबर प्लेटफॉर्म पे चली है। गाड़ी संख्या 15909 Amritsar Express। ट्रेन तो फुल पैक है। Situation, people are hanging out like this। और अपने को भी सीट मिल गया है यहाँ पे। यहाँ पे सीट मिल गया है। आगे से पीछे का व्यू। और तो क्या ही दिखाऊं आप लोग को।